तो देखिए फ्रेंड्स, आज छत में 8:30 आया है। ये देखिए ये टुक टुक यहाँ पर ये दोनों कबूतर बैठे हुए हैं, एक वाइट एक ब्लैक वाला। ये और एक कबूतर आ गया यहाँ पर। ये पुपुन, सॉरी ये पुपुन ही, एक नया वाला बर्ड आया है, आप लोगों को बोलना भूल गए। एक नया वाला बर्ड है ये वाला। ये टिक टुक देखिए, ये वाला जो है ना, ये वाला जो उड़ गया अभी कबूतर को देखकर, ये नया वाला बर्ड है। और ये देखिए यहाँ पर ये भुट्टू और ये पुपुन खा रहे हैं, और ये वाला टिटो हमारा। और यहाँ पर ये देखिए ये टुक टुक अभी बैठा हुआ है। अभी ये वही खाना शुरू करेगा। ये खाना स्टार्ट हो गया। यहाँ पर टिटो बैठा हुआ है, और ये टुक टुक और सॉरी पुपुन और भुट्टू, और ये टुक टुक भुट्टू पुपुन। और ये देखिए टिटो हाथ में चलाया अभी, टिटो अभी हाथ में खा रहा है अभी। और यहाँ पर दोनों बर्ड मेरा हाथ से खाता है। ये है पुपुन और टिटो। और जो टुक टुक है वो भी धीरे धीरे सामने आ रहा है। सिर्फ भुट्टू जो है वो थोड़ा सा डरता है मुझसे, बहुत ज़्यादा नहीं, थोड़ा थोड़ा अभी घबराता है। टुक टुक तो अभी बच्चा है, तो इसको भुट्टू पुपुन को देखकर, टिकटो को देखकर ये भी कभी सामने आ जाता है। एकदम हाथ में तो नहीं बैठता। ये देखिए टुक टुक, और ये टुक टुक और यहाँ पर पुपुन, ये दोनों अभी एक साथ खा रहे हैं। दोनों एक साथ खा रहे अभी, पता नहीं, मुझे तो लगता है पुपुन ही टुक टुक का माँ है, क्या पता है, मैं श्योर नहीं हूँ। और ये भुट्टो आ गया फिर से और ये रहा पुपुन हमारा। ये लोग मज़े से अभी खा रहे हैं। ये भुट्टो यहाँ पर आ चुका है, देखिए यहाँ पर ये। और अभी टुक टुक जा रहा है, ये टुक टुक यहाँ रहा, और अभी टुक टुक जा रहा था अपने भुट्टू के पास खाना खाने। और ये हमारा टिटो, और ये तीनों एक साथ अभी बैठे हुए हैं एक साथ। ये फैमिली है, मुझे लगता है इनका ये पूरा फैमिली है। अभी मुझे पूरा पता नहीं है। भुट्टू उड़ गया अभी, भुट्टू उड़ रहा चला गया भुट्टू। वो जो ट्री है गुआवा का, वहाँ पर बैठा हुआ है। अभी ये लोग तो खा रहे हैं। ये टुक टुक का इतना खाना नहीं आता। भुट्टू फिर से आ चुका है, और यहाँ पर टुक टुक है, ये भुट्टू टुक टुक अभी खा रहा है। और ये देखिए पुपुन कहाँ पर आ रही है, पुपुन को पता नहीं अभी ये कहाँ पर आ रही है। ये धीरे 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 धीरे, ये देखिए यहाँ पर पुपुन, ये देखिए यहाँ पर ये रहा हमारा पुपुन। क्या है पुपुन, क्या चाहिए? हाँ पुपुन, ये रहा। ओ अच्छा, तो इसको बिस्किट चाहिए था। ये रहा टुक टुक और भुट्टू एक साथ। तो अभी ये लोग खा रहे हैं। तो आई होप आप लोगों को वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, और एक प्यारा सा लाइक ठोक दीजिए, और एक अच्छा सा कमेंट कर दीजिएगा। आज के लिए इतना ही, कल मिलेंगे, बाय।